अबे, ये दिल सच में धक धक करता है क्या? चलिए जानते हैं क्या दिल सच में धक धक करता है या हार्ट के कुछ और साउंड आते हैं। गुड इवनिंग मैम। गुड इवनिंग मैम। माई सेल्फ समीर गुप्ता। एंड माई सेल्फ जय कुमार सिन्हा। मैम आज हम आप सबको बताएंगे कि हार्ट साउंड कौन से प्रोड्यूस होते हैं और हार्ट साउंड को हम कहाँ कौन से लोकेशन पर अच्छे से सुन पाएंगे। ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल 4 हार्ट साउंड प्रोड्यूस होते हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकेंड हार्ट साउंड, थर्ड हार्ट साउंड एंड फोर्थ हार्ट साउंड। जो फर्स्ट हार्ट साउंड है वो होता है लब। लब होता है लो पिच्ड और लॉन्ग ड्यूरेशन का, जबकि डब होता है हाई पिच का और शॉर्ट ड्यूरेशन का। थर्ड हार्ट साउंड होता है वो हम लोग सुन नहीं पाते, बट हम उनको सुन सकते हैं माइक्रोफोन की मदद से। फोर्थ हार्ट साउंड होता है वो तो पूरा इनऑडिबल होता है, उसको हम सुन नहीं सकते। ठीक है। जो लब डब है, जैसे हमारा भाई साहब कह रहा था कि दिल धक धक करता है, दिल धक धक नहीं करता, दिल लब धप लब धप लब धप लब धप करता है। चलिए अब हार्ट साउंड के लोकेशन के बारे में हम पता लगाते हैं। आइए। ये हमारा राइट साइड और ये हमारा लेफ्ट साइड। अब राइट क्लेविकल के नीचे फर्स्ट रिब, सेकंड रिब, थर्ड रिब। सेकंड और थर्ड रिब के बीच में सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, यहीं पर हमको मिलता है हमारा एओर्टिक एरिया, जो कि राइट साइड ऑफ स्टर्नम है। इसको सुनते हैं। अब इसी राइट स्टर्नम के सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस के बगल में लेफ्ट स्टर्नम पर सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पर हमें मिलेगा पल्मोनिक एरिया। अब इसे सुनने के बाद हम आगे जाएंगे ट्राइकस्पिड एरिया पे, जो हमें मिलेगा फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पर। सुनते हैं। अब ये हमारा लेफ़्ट क्लेविकल के बीच मिडिल पे, उसी के हम नीचे आएंगे फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पर। यहाँ पर हमको मिलेगा हमारा मिट्रल एरिया। इसको सुनते हैं। दिस वॉज आवर प्रेजेंटेशन। थैंक यू मैम।